रात भर खर्राटे और सुबह थकान होना। अगर आप या आपके पार्टनर को ज़ोर से स्नोरिंग होती है, तो सिर्फ ये आदत नहीं, एक मेडिकल प्रॉब्लम हो सकती है। नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर मेघा ताम्रकार, होम्योपैथिक फिजिशियन एंड कॉस्मेटिक कंसल्टेंट। आज मैं आपको एक रियल केस के बारे में बताने वाली हूँ, जो बहुत ही कॉमन है लेकिन लोग इसे अक्सर इग्नोर कर देते हैं। सीवियर स्नोरिंग यानी कि खर्राटे की प्रॉब्लम। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि स्नोरिंग होता क्यों है, ये कब ज़्यादा डेंजरस हो सकता है और होम्योपैथी में इसका ट्रीटमेंट कैसे पॉसिबल है। एक छोटी सी डेफिनेशन से समझते हैं कि स्नोरिंग एक कंडीशन है जिसमें स्लीप के टाइम एयर पार्शियली ब्लॉक हो जाता है, जिससे ब्रीथिंग वाइब्रेशन प्रोड्यूस करती है और खर्राटे के ये साउंड आने लगते हैं। कभी कभी ये स्लीप एपनिया या फिर इसके ये साइन भी हो सकते हैं। आइए जानते हैं एक ऐसे केस के बारे में जो बहुत से लोग इसे एक आदत मानकर इग्नोर करते रहते हैं, पर ये एक गंभीर समस्या हो सकती है। जानते हैं कि मेरी क्लिनिक में आए हुए एक ऐसा रियल केस जिसे मैं आपके साथ में आज शेयर कर रही हूँ। एक दिन मेरी क्लिनिक में एक हस्बैंड और वाइफ आए। उनकी मेन कंप्लेंट थी कि 5 से 6 सालों से उन्हें सीवियर स्नोरिंग यानी कि खर्राटों की प्रॉब्लम थी। पेशेंट थोड़ा सा एम्बैरेस भी थे और परेशान भी, क्योंकि उन्होंने बताया कि उनकी प्रॉब्लम सिर्फ उनकी नहीं बल्कि पूरे फैमिली की एक प्रॉब्लम बन चुकी है। उनकी वाइफ ने मुझे बताया, डॉक्टर मैडम, इनके खर्राटे इतने लाउड होते हैं कि रात भर सोने ही नहीं देते। कई बार मुझे अलग रूम में जाके सोना पड़ता है। कभी कभी सिचुएशन इतनी ज़्यादा सीरियस हो जाती है कि वाइफ ने भी ऑब्ज़र्व किया कि रात में कुछ सेकंड्स के लिए इनकी सांस रुक जाती हो, फिर अचानक से ज़ोर से हवा खींचकर सांस लेते थे। इस वजह से पेशेंट को सुबह उठते ही हेडेक होना, दिन भर थकान महसूस करना और कंसंट्रेशन प्रॉब्लम भी होती थी। पेशेंट ने बताया कि उन्होंने बहुत जगह भी ये ट्रीटमेंट ट्राई किया, जैसे कि नेज़ल स्प्रे, स्टीम इन्हेलेशन और वेट लॉस एडवाइस भी ली या मेडिसिन भी लिया, लेकिन टेम्पररी रिलीफ के बाद प्रॉब्लम वापस आ जाती थी। जब मैंने उनका डिटेल्स में केस टेकिंग किया तो मुझे समझ आया कि ये सिर्फ सिंपल स्नोरिंग का केस नहीं है। इसके पीछे एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन और स्लीप रिलेटेड ब्रीथिंग डिसऑर्डर का स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटीज़ थी। और यहीं से स्टार्ट हुआ उनका प्रॉपर डायग्नोसिस और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की जर्नी। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि स्लीप के टाइम पर एयरवे पार्शली ब्लॉक हो जाता है, जिससे ब्रीथ वाइब्रेशन प्रोड्यूस करती है, जिसे खर्राटे के साउंड आते हैं। आइए जानते हैं इसके पीछे के कारण क्या है। जैसे ओबेसिटी, नेज़ल ब्लॉकेज, डेविएटेड नेज़ल सेप्टम होना, एनलार्जमेंट ऑफ टॉन्सिल्स, अल्कोहल या स्मोकिंग करना, वीक थ्रॉट मसल्स और स्लीपिंग ऑन बैक साइड, ये सब इसके कारण माने जाते हैं। कुछ साइन सिम्टम्स भी हैं जिनको आपको ध्यान रखना है और इन्हें वार्निंग साइंस के नाम से भी आपको देखना है। जैसे लाउड स्नोरिंग होना, स्लीप डिस्टर्बेंस होना, मॉर्निंग में हेडेक होना, डे टाइम स्लीपनेस, इरिटेबिलिटी एंड ब्रीथ स्टॉपेज ड्यूरिंग स्लीप। इन बातों का खास तौर पे ख्याल। अब इसे डायग्नोस करने के लिए कुछ टेस्ट सजेशन जो कि आपको करवाना चाहिए, जैसे कि स्लीप स्टडी जिसे हम पॉलीसोमनोग्राफी बोलते हैं, ईएनटी एग्जामिनेशन, नेज़ल एंडोस्कोपी और बीएमआई एवोल्यूशन। कुछ बेसिक मैनेजमेंट, लाइफस्टाइल को मैनेज करके आप इसे ठीक कर सकते हैं। वेट को कंट्रोल करके, साइड स्लीपिंग पोजीशन में रह के, अल्कोहल को अवॉइड करें। अगर आप अल्कोहल कंज्यूम करते हैं बिफोर स्लीप तो इसे अवॉइड कीजिए। साथ ही साथ नेज़ल ब्लॉकेज अगर आपको हो गया है तो इसका ट्रीटमेंट ज़रूर लें और रेगुलरली एक्सरसाइज ज़रूर करें। बात करते हैं कुछ होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की कि ये कैसे असरदार है इसमें। जैसे कि आपको पता है कि होम्योपैथी में रूट कॉज ट्रीटमेंट किया जाता है,
जिससे ग्रेजुअली स्नोरिंग रिड्यूस होती चली जाएगी। कुछ कॉमन मेडिसिन्स हैं जो कि मैं आपको शो करती हूँ, जैसे कि लैकेसिस, नस वोमिका, सेम्बिकस नाइग्रा, अमोनियम कार्ब और ओपियम। ये मेनली स्नोरिंग में दी जाने वाली दवाइयाँ होती हैं। मेडिसिन्स पेशेंट के कॉन्स्टिट्यूशन और सिम्टम के बेस के अकॉर्डिंग दिया गया है। ट्रीटमेंट का प्रोग्रेस जाने तो इस पेशेंट को कॉन्स्टिट्यूशनली मेडिसिन दी गई है। इसे 2 से 3 महीने में ही स्नोरिंग की इंटेंसिटी धीरे धीरे कम होती चली गई। अब पेशेंट और उनकी फैमिली पीसफुल स्लीप एंजॉय करते हैं। अगर आपको या आपके फैमिली मेम्बर में किसी को भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम है तो इसे इग्नोर मत करिए। राइट डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट से परमानेंट रिलीफ पॉसिबल है। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए लाइक, शेयर और कमेंट करें और उनके साथ ज़रूर शेयर करें जो इस प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आप डीएम कर सकते हैं या फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप या फिर कॉल कर सकते हैं। थैंक यू।